वेलकम टू एजुकेशन ऑफ इंडिया। मैं हूं अलग जोशी। देखो रिसेंट में क्या है कि भारत की एक बड़ी जीत मान सकते हो आप और पाकिस्तान की हमारी एक ब्रह्मोस मिसफायर हुई थी और वो ब्रह्मोस मिसफायर होने के बाद कहाँ चली गई थी, पाकिस्तान के एक इलाका है मियाँ चानू, इस इलाके में ये मिसाइल जाकर गिर गई थी। अब देखो यहाँ से किसी प्रकार का इंसिडेंट हुआ नहीं था, मानव हानि हुई नहीं थी यहाँ से। और भारत ने इस चीज़ के लिए क्या है अपनी गलती भी मान ली थी और हमारे 3 एयरफोर्स ऑफिसर्स को यहाँ पर डिसमिस कर दिया गया था। लेकिन पाकिस्तान को यह चीज़ रास आई नहीं। पाकिस्तान इस मुद्दे को ले गए चला गया इंटरनेशनल स्तर पर, क्योंकि पाकिस्तान ऐसा मौका छोड़ता नहीं है कि भारत को इंटरनेशनली यहाँ पर बदनाम किया जाए और घसीटा जाए। तो पाकिस्तान के पास से ये मौका था, इन्होंने ढूंढ लिया अच्छा मौका है, तो ये चले गए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चले गए और यहाँ पर इन्होंने शिकायत कर दी किससे, IAEA से। देखो ये है ना, परमाणु मिसयूज होता है ना किसी भी प्रकार का, तो ये संस्था ही इसका निपटारा करती है, परमाणु निगरानी रखती है ये वर्ल्ड वाइड। ये है संस्था इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, ये परमाणु निगरानी रखती है वर्ल्ड वाइड। तो ये चले गए यहाँ पर और इन्होंने ये कह दिया है कि भारत ने हम पर क्या किया है, मिसफायर किया है, और अगर हमारे यहाँ पर किसी प्रकार की जनहानि होती या हमारे कोई सैनिक मारे जाते तो हमें भी यहाँ पर जवाब देना पड़ता। लेकिन यहाँ से पाकिस्तान के साथ थोड़ा उल्टा हो गया और यहाँ पर क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय जो संस्था है ना IAEA, इसने दे दिया है किसका, भारत का साथ। मिसफायर ऑफ ब्रह्मोस मिसाइल नोट कोज फॉर एनी स्पेसिफिक कंसर्न। IAEA ने ये कह दिया है कि जो भारत की मिसफायर हुई है ना ब्रह्मोस, ये कोई बड़ा कंसर्न चिंतित विषय है नहीं। ये कि भारत का जो ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर हुआ है कोई बड़ी चिंता का विषय नहीं है। इंडिया एक बड़ा प्लेटफार्म है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का, और हम देखते हैं कि फ्यूचर में यहाँ पर क्या है कि यहाँ से एक पॉजिटिव जो न्यूज़ है आएगी फ्यूचर में, और ये यहाँ पर फ्यूचर बहुत अच्छा इनका इस फील्ड में होने वाला है। ये राफेल मेरिनो ग्रोसी ने कहा है, IAEA के चीफ है जिन्होंने, और ये किसी प्रकार का कोई बड़ा इश्यू है नहीं। तो यहाँ पर किसी प्रकार से IAEA चिंतित नहीं है, क्योंकि भारत अपने आप में एक बड़ा परमाणु संपन्न राष्ट्र है और अपने परमाणु जो हथियार है इनकी निगरानी भारत आराम से अच्छे से रख सकता है। अब देखो एक चीज़ बताऊं आपको, पाकिस्तान क्यों गुस्सा था इस चीज़ को लेकर और क्यों IAEA के पास गया था, उसका रीज़न ये था कि देखो 2008 में ना IAEA के चीफ थे मोहम्मद अल बरदाई। इन्होंने ऐसे कहा था कि जो पाकिस्तान के हथियार है ना, परमाणु हथियार, इनको लेकर IAEA इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी बहुत चिंतित है। आपको पता है कि देखो पाकिस्तान के लिए भी कहा इन्होंने और अफगानिस्तान के लिए भी कहा। देखो अफगानिस्तान में तो हाल ही में आपने देखा कि यहाँ पर तालिबान आ गया। वैसे अफगानिस्तान इतना परमाणु संपन्न है नहीं तो इससे इतना फर्क पड़ा नहीं, लेकिन अगर पाकिस्तान, देखो आपको पता है पाकिस्तान परमाणु संपन्न राष्ट्र है, अगर यहाँ पर किसी प्रकार का इंसिडेंट होता है ना तो बड़ा नुकसान हो सकता है वर्ल्ड वाइड। हाल ही में आपको पता है कि जो बाइडेन ने भी यही कहा था कि पाकिस्तान के परमाणु हथियारों को लेकर चिंतित है। अब ऐसा क्यों कह दिया जाता है और पाकिस्तान के ऊपर ऐसा क्यों कहा जाता है, देखो इसके पीछे रीजन ये है कि पाकिस्तान में कोई भी सरकार स्टेबल है नहीं। यहाँ पर सेना का बीच में हस्तक्षेप होता है, ISI का भी बीच में यहाँ पर हस्तक्षेप होता है। कल को देखो, और ना ही यहाँ पर कोई इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहा है अच्छे से, यहाँ पर महंगाई बढ़ती जा रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर इतना है नहीं। तो कल को हो सकता है कि लोगों की मेंटेलिटी ये आ जाए कि हम इन सरकार से परेशान हो गए, हमें हमारी चाहिए धार्मिक सरकार, एक तरह से हमारे रिलीजियस को फॉलो करने वाली सरकार चाहिए। और दूसरी बात क्या है कि सरिया कानून लागू हो जाए तो यहाँ पर हमारी महंगाई और या किसी प्रकार की जो चिंता है ना खत्म हो जाए, लोगों की मेंटेलिटी ये हो जाए कल को, तो यहाँ पर हो सकता है पाकिस्तान तालिबान एक्टिव हो जाए और ये जो परमाणु हथियार है ना उनके हाथ लग गए तो यहाँ से बड़ा नुकसान हो सकता है किसी को भी, क्योंकि ये खुद तो मर ही जाएंगे और दूसरों को भी यहाँ पर क्या है बर्बाद कर देंगे। तो इसलिए इन परमाणु हथियारों को पाकिस्तान को लेकर यहाँ पर IAEA ने 2008 में ये कहा था। अब पाकिस्तान का ये था कि हमें 2008 में खड़का दिया गया था और भारत आज मिसफायर कर रहा है, तो हो सकता है कि भारत को भी यहाँ पर कुछ सेंक्शंस लगा दिए IAEA। तो इसलिए ये इन्होंने क्या किया है कि ये मुद्दा लेकर चले गए IAEA के पास और यहाँ से IAEA से इनको कुछ नहीं मिला और इनकी आशाओं पर यहाँ पर हो गया पानी फेर दिया गया। अब मैं बताऊं हाल ही में क्या है कि जो वर्ल्ड वाइड है ना न्यूक्लियर रिएक्टर्स अंडर कंस्ट्रक्शन में देखा जाए तो इंडिया सेकंड नंबर पे है और इंडिया की यहाँ ग्रोथ बहुत तेजी से हो रही है। हो सकता है 10-15 साल में इंडिया फर्स्ट नंबर पर आ जाए। देखो जो ये न्यूक्लियर रिएक्टर्स है ना, इनका यूज बहुत सी चीजों में होता है, ये परमाणु हथियारों के लिए नहीं होता। वैसे इनका यूज यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी या और किसी प्रकार की जो भी एनर्जी से रिलेटेड कुछ भी हो तो उनके लिए यहाँ पर इसका यूज होता है। तो यहाँ पर इंडिया बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। हो सकता है साल 10-15 साल में इंडिया यहाँ पर पहले नंबर पर भी आ जाए। क्या है कि भारत में 22 ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट है और यहाँ पर जो इंस्टॉल कैपेसिटी है ना 6780 मेगावाट की है और ये 2% ही है जो अभी जितनी इंस्टॉल यहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट है उनका 2% है और टोटल इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर कितनी है 460 गीगावाट। और हो सकता है फ्यूचर में यहाँ पर अच्छी से प्रोग्रेस हो जाए। तो IAEA की तरफ से यहाँ पर किसी प्रकार का नेगेटिव इंडिकेशन था नहीं इंडिया के लिए और इंडिया की एक
यहाँ पर आप बड़ी जीत मान सकते हो। आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना है, कमेंट बॉक्स में आपको जय हिंद लिखना है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।